अच्छा यार प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। आज हम कार रेसिंग 2 खेलेंगे। दूसरी गाड़ी देखिए, इसका कितना स्पीड है। देखो, आप गाड़ी के पास से जाओगे तो 15 पॉइंट मिलेगा आपको, और वो गाड़ी में 10 पॉइंट मिलते हैं। हम 204 स्पीड में चला रहे हैं। हमारे 180 हमारे बढ़ते जा रहे हैं पॉइंट। देखते हैं कितने पॉइंट तक हमारा स्कोर जाता है। अगली वीडियो में प्लीज़ मेरे चैनल अगली वीडियो में हम सांप वाले खेलेंगे। हम स्नेक एंड लूडो खेलेंगे। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब, और ज़्यादा से ज़्यादा लोग मेरे चैनल को देखें और शेयर करें प्लीज़। अब हम आउट हो चुके हैं।